आज हम वापसी घर जा रहे हैं। आज ड्राइविंग करते हुए ये बगैर मुंह धो के जी गाड़ी चला रहा है शेख साहब। आज मेरी आप Come on. उधर मामू ना जाए पेशाब कर रहा। तो सारा रकबा पानी में दे दिया था मैंने। हाँ जी जनाब, हम दरिया पे घूमते हुए पूरे आ रहे हैं। हम वैन की चीज से शेख पकड़ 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 नहीं पकड़े थे मैंने। पानी दिखा वो जारी कर रहे हैं भाई हम। देखो तो सही ओए होए देख देख के अलग देखो बस अलग देखो। बाबू क्या लगा है देखो उमर